So our next topic is grand canonical ensemble. So this is a third ensemble that we are studying today. So last two ensembles we had studied. The first ensemble was microcanonical ensemble, and second one was canonical ensemble. So first we write its definition. What does it mean by a grand canonical ensemble? So it is an ensemble or collection of systems or you know that is ensemble or collection of similar systems prepared together such that they can exchange energy as well as particles. So ये system बहुत different है microcanonical से, जिसमें जो collection of systems होते थे उनमें कोई भी चीज़ exchange नहीं होती थी, ना energy, ना number of particles, ना volume. Then हमने study किया canonical ensemble. Canonical में हमारे पास energy exchange हो सकती थी, but number of particles could not be exchanged. और अब जो हम study कर रहे हैं grand canonical, इसमें flexibility है कि it can exchange and the systems in this ensemble can exchange energy as well as particles. तो हम summarize करके लिख सकते हैं इसको. सारी सिचुएशन को दैट इज एनर्जी, number of particles and volume all fixed. Then I have studied canonical last semester mein humne statistical physics 1 ke course mein. Only energy could be exchanged other variables were fixed. So basically is grand canonical ensemble mein hum more or less similar concepts use karenge jo ki humne canonical ensemble mein use kiye, lekin jo flexibility hai ki number of particles bhi exchange ho sakte hain, number of particles can change. So इसको भी हम खातर में लाएंगे और देखेंगे कि इससे जो overall treatment है उस पर क्या फ़र्क पड़ता है और जो values हम calculate करेंगे उस पर क्या फ़र्क आएगा. हम start लेते हैं जो हमें definition पता है entropy की जो हमने निकाली थी canonical ensemble के केस में. So we used to write entropy as Boltzmann constant times natural log of number of states accessible to the bigger system
to the big system or reservoir. तो अब हम अज्यूम करते हैं कि हमारे पास मौजूदा जो हम करने लगे हैं स्टडी, इसमें हमारे पास एक सिस्टम मौजूद है, कंपोजिट सिस्टम उसे कहेंगे, जिसके अंदर दो सब सिस्टम्स हैं। तो एक उसमें रिजर्वायर है, दैट इज़ अ बिगर सिस्टम, इट हैज़ a large number of particles NR and a large amount of energy ER. और ये सिस्टम ऐसा है कि इसमें से अगर हम थोड़ी सी एनर्जी निकाल लें तो कोई फ़र्क ना पड़े, और चंद पार्टिकल्स भी निकाल लें तो कुछ फ़र्क ना पड़े, और इसका होमोजीनियस केमिकल पोटेंशियल है. दिस सिस्टम इज़ कनेक्टेड टू अनदर स्मॉलर सिस्टम, हम इसको कह देते हैं दिस इज़ आवर सिस्टम ए, और इनका आपस में रिलेशनशिप ये है कि ये अब आपस में एनर्जी भी एक्सचेंज कर सकते हैं और पार्टिकल्स भी एक्सचेंज कर सकते हैं, शर्त ये है कि वॉल्यूम चेंज ना हो दोनों सिस्टम्स का. सो वी हैव अ कंडक्टिव, थर्मली कंडक्टिव वॉल हेयर इन दिस सिस्टम हेयर, एंड समहाउ पेनिट्रेबल, दिस इज ऑल्सो समहाउ penetrable such that particles can move around from reservoir to A, but volume cannot change. So this should be our best case scenario to study this grand canonical ensemble. तो इन दोनों systems की properties क्या है वो भी हम लिख लेते हैं कि total energy जो है इस composite system की, that is E T, that is the sum of reservoir energy and the energy of subsystem A, and number of particles, इसको भी हम सिमिलरली लिख सकते हैं, total number of particles are equal to number of particles in system in reservoir plus number of particles in system A. इन इक्वालिटीज़ को हम नाम देते हैं, इसको इक्वालिटी वन कह देते हैं, इसको इक्वालिटी टू कह देते हैं. So next we have to use the definitions of inverse temperature and chemical potential that we are using since very long time. So what we do, one over t was equal to kb times partial over partial E of reservoir of the function log of natural log of WR, keeping number of particles constant. इसको इस इक्वेशन को एक और नाम दे देते हैं नंबर थ्री, एंड वी हैड द डेफिनेशन ऑफ केमिकल पोटेंशियल दैट वाज इक्वल टू माइनस ऑफ के बी टी टाइम्स पार्शियल और पार्शियल एन आर ऑफ द लॉग ऑफ डब्ल्यू आर. प्लीज रिमेंबर दैट डब्ल्यू आर द नंबर ऑफ एक्सेसिबल स्टेट्स टू द रिजर्वायर. That was a standard definition that we studied in when we were dealing with canonical ensemble. इस इक्वेशन को हम नंबर फोर नाम दे देते हैं. अब हमने इन दोनों इक्वेशंस का सॉल्यूशन निकालना है.
और इन दोनों का सलूशन ऐसा होना चाहिए जो कि यूनिफॉर्म हो, और हम जब उसको पुट करें दोनों इक्वेशंस में तो दोनों इक्वेशंस एक ही वक्त में सेटिस्फाई हो सकें। तो हम एज्यूम करते हैं इक्वेशन 3 और 4 का साइमल्टेनियस सॉल्यूशन, और उसको हम लिखते हैं सॉल्यूशन log of w r पर 3 and 4 is log of w r k plus e r minus mu n r over k b t। क्या ये वाकई ही 3 और 4 का सलूशन है? इसको हम इजीली वेरीफाई कर सकते हैं। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इसको वेरीफाई करें। वेरीफाई कैसे करेंगे आप? यहाँ पे आप वीडियो को पॉज करें और आप इसका डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू एनर्जी और विद रिस्पेक्ट टू नंबर ऑफ पार्टिकल्स एन आर लें और इनको पुट करें 3 और 4 में और चेक करें कि क्या वाकई वो इक्वेशन सेटिस्फाई होती हैं या नहीं। मैं खुद नहीं करूँगा, ये मैं आप पे छोड़ता हूँ, मैं आगे मूव करूँगा। नेक्स्ट हम क्या करते हैं, एक्सपोनेंशियल लेते हैं इक्वेशन 5 के दोनों साइड। एक्सपोनेंशियल लेंगे तो आपकी लेफ्ट हैंड साइड रह जाएगी w ऑफ r, और आपकी राइट हैंड साइड वुड बी सम कांस्टेंट अल्फा टाइम्स ई टू द पावर ई आर माइनस म्यू एन आर ओवर के बी टी। एक्सपोनेंशियल को मैं थोड़ा बेहतर करके लिख देता हूँ ताकि आपको क्लियर हो कि ये इट्स रेज टू द पावर अल्फा एक्सपोनेंशियल। That is our equation 6। अब यहाँ पे हमें ज़रूरत पड़ेगी equations 1 और 2 की, और वहाँ से हम ई आर और एन आर को रिप्लेस करेंगे। तो अगर आप equation 1 को देखें, from 1 we have ई आर equals ई पी माइनस ई ए एंड एन आर इक्वल्स एन टी माइनस एन ए। इनको हम इंसर्ट करते हैं इक्वेशन 6 में। Get here is w of r now equals alpha times exponential e t minus e a minus mu times n t minus n a everything divided by k b t।
अब हमने कंपोजिट सिस्टम की बात की थी। कंपोजिट सिस्टम में हमारा रिजर्वायर और सब सिस्टम दोनों शामिल हैं। अगर एनर्जी और नंबर ऑफ पार्टिकल्स जस्ट इन दो सिस्टम्स के दरमियान एक्सचेंज होते हैं और इसके अलावा जो अदर यूनिवर्स है उसमें वो ट्रैवल नहीं करते, हमने रिस्ट्रिक्शंस लगाई हुई हैं कि सिर्फ इन्हीं दो सिस्टम के दरमियान ट्रैवल करें, देन वी हैव ई टी इज़ कॉन्स्टेंट, देन टोटल एनर्जी जो है वो हमारे पास कॉन्स्टेंट है। सिमिलरली नंबर ऑफ पार्टिकल्स भी जो कि बाहर नहीं निकल सकते इस कंपोजिट सिस्टम से, सो टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल्स इज आल्सो अ कॉन्स्टेंट। तो हम ऊपर एक्सपोनेंशियल को सेपरेट करते हैं और देखते हैं कि उससे हमें क्या मिलता है। तो वी कैन राइट डब्ल्यू ऑफ आर इक्वल्स एल्फा एक्सपोनेंशियल ई टी माइनस म्यू टाइम्स एन टी एंड अनदर एक्सपोनेंशियल माइनस ई ए माइनस म्यू टाइम्स एन ए ओके एंड बोथ ऑफ देम आर डिवाइडेड बाय के वी टी। तो चूंकि हमने कहा कि ई टी कॉन्स्टेंट है और एन टी भी कॉन्स्टेंट है, then the factor alpha e to the power e t minus mu n t over k b t will also be a constant, so we can replace it with another constant factor, so we write w of r equal to alpha prime e to the power minus e a minus mu n a over k b t, और alpha prime में क्या है हमारे पास alpha times e to the power ई टी माइनस म्यू एन टी ओवर के बी टी। तो अल्फा प्राइम कंटेनिंग इक्वेशन है उसको हम इक्वेशन 7 कह देते हैं। इक्वेशन 7 हमें बेसिकली रिलेशनशिप दे रही है नंबर ऑफ स्टेट्स ऑफ रिजर्वायर और नंबर ऑफ पार्टिकल्स इन द सिस्टम ए एंड एनर्जी ऑफ द सिस्टम ए समहाउ। अब हम अज्यूम करते हैं कि जो कोई एक क्वांटम स्टेट है ए की, सिस्टम किसी खास टाइम में उस स्टेट में एग्जिस्ट कर रहा है। लेट्स अज्यूम that the system exists in any arbitrary states. कौन सा system? System A.
कौन सी आर्बिट्री स्टेट है, स्टेट आई में एग्जिस्ट करता है। उसके लिए हम यही एक्सप्रेशन सेवन कैसे लिख सकते हैं ये देखते हैं हम। उसके लिए एक्सेसिबल स्टेट्स हम लिखेंगे ओमेगा डब्ल्यू आई इक्वल्स अल्फा प्राइम ई टू द पावर माइनस ई आई, दोबारा लिखता हूँ इसको, डब्ल्यू आई इक्वल्स अल्फा प्राइम ई टू द पावर माइनस ई आई माइनस म्यू एन आई ओवर ए बी सी। इसको हम इक्वेशन एट कहेंगे। इक्वेशन एट बेसिकली हमें बता रहा है कि रिजर्वायर के अंदर सिस्टम की खास एनर्जी ई आई है और उसके अंदर नंबर ऑफ पार्टिकल्स एन आई है। सो इन एक्चुअल देर आर नंबर ऑफ सच स्टेट्स, देर आर सो मैनी नंबर ऑफ स्टेट्स और सम ऑफ दीज स्टेट्स इज एक्चुअली इक्वल टू डब्ल्यू ऑफ आर व्हाट वी हैव। इफ वी सम दीज स्टेट्स एक्सेसिबल टू सिस्टम ए वी गेट टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स। And not of the states of the reservoir, but in fact the state overall states of the whole composite system combined. W is the number of states of the composite system. Composite includes reservoir plus A. अब हमने ये देखा है कि हमने लास्ट टाइम जब हमने कैनोनिकल एंसेंबल यूज किया था तो उसमें हमारे पास किसी एक सिस्टम एक बड़े सिस्टम के अंदर एक छोटे सिस्टम की एक खास एनर्जी में होने की प्रोबेबिलिटी हम कैसे निकाला करते थे वो देखते हैं। सो फ्रॉम कैनोनिकल एंसेंबल वी लर्न probability of a system in being state I was proportional to or equal to, not proportional to, but that was equal to e to the power minus e I over kbt divided by the partition function. इसी एनालॉजी को यूज़ करते हुए हम प्रोबेबिलिटी लिखेंगे अपने करंट सिस्टम में। सो आसानी के लिए हम यहाँ पे सबस्क्रिप्ट जे यूज़ कर लेते हैं ताकि हम इनको करंट आई सबस्क्रिप्ट से कंफ्यूज ना करें, ई जे इक्वल्स ई जे ओवर सी। तो इसको हम जब ग्रैंड कैनोनिकल एंसेंबल पे अप्लाई करेंगे इसी टर्मिनोलॉजी को, मैं इसको ज़्यादा एलैबोरेट करके लिख देता हूँ, दैट वॉज इक्वल टू माइनस ई जे ओवर के बी टी। ये आप लोगों को अच्छे तरीके से याद है, हमने बहुत अच्छे तरीके से इसको स्टडी किया था। एंड दैट वाज सम ओवर जे ई टू द पावर माइनस ई जे ओवर के बी टी। तो इसी एनालॉजी को यूज़ करते हुए हम ग्रैंड कैनोनिकल एंसेंबल में भी प्रोबेबिलिटी निकालेंगे और उसको कैसे लिखेंगे। प्रोबेबिलिटी ऑफ अ सिस्टम इन बीइंग स्टेट आई इज़ नाउ इक्वल टू the exponential factor that we have written already minus ei
माइनस म्यू एन आई ओवर के बी टी डिवाइडेड बाय सम सॉर्ट ऑफ पार्टीशन फंक्शन. इसके लिए हम पार्टीशन फंक्शन के लिए यहाँ पे ग्रैंड कैनोनिकल के लिए इस तरह का सिंबल यूज़ करेंगे. आप इसको जीटा कह सकते हैं. और यहाँ पे हम देखेंगे कि जो पार्टीशन फंक्शन है वो बेसिकली इट लुक्स सिमिलर टू कैनोनिकल एग्जांपल. सो हेयर वी हैव जीटा. Equals sum over I e to the power minus e I minus mu n I over k b t. तो जो हमारा overall probability का function है वो ऐसे लिखा जाएगा. p I equals e to the power minus e I minus mu n I over k b t divided by sum over I e to the power minus e I over e I minus e को मैं डिफरेंटली लिखता हूँ. जैसे मैं पहले लिख रहा हूँ ई आई माइनस म्यू एन आई ओवर के बी टी. इसको हम इक्वेशन 9 कह देते हैं. और ये वो इक्वेशन है जो अब हमें किसकी ज़रूरत रहेगी नेक्स्ट चैप्टर जब हम करेंगे बोसॉन्स और फर्मियॉन्स का. तो दैट इज़ अ वेरी वैल्यूएबल इक्वेशन क्योंकि वहाँ पे भी नंबर ऑफ पार्टिकल्स फिक्स नहीं होंगे. तो जब हम वेरिएशन देखेंगे तो हमें ग्रैंड कैनोनिकल एनसेंबल का ट्रीटमेंट यूज़ करना पड़ेगा. यहाँ पे मैं आपको ये बताता चलूँ कि ये जो हमने इक्वेशन 9 डिराइव की है इसको दूसरे तरीके से भी डिराइव किया जा सकता था. जैसे कि हमने कैनोनिकल एनसेंबल में प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन डिराइव की थी, लेकिन मैं इस दफ़ा इसको थोड़ा डिफरेंटली करना चाह रहा था ताकि आपको दोनों तरह का आइडिया हो जाए कि अगर इस तरह से ट्रीटमेंट किया जाए उस ट्रीटमेंट में हम जो प्रोबेबिलिटी है उसको फंक्शन लिया करते थे नंबर ऑफ स्टेट्स का, रिजर्वायर की स्टेट्स का, एंड देन वी यूज टू ओपन अ टेलर सीरीज अराउंड दैट पॉइंट. बट दिस टाइम वी टुक अनदर अप्रोच एंड वी कैलकुलेटेड द प्रोबेबिलिटी. नेक्स्ट हम देखेंगे कि इस इक्वेशन 9 को हम इंटरप्रेट कैसे करें. सो इक्वेशन 9 को अंडरस्टैंड करने के लिए हमें एक एग्जांपल लेनी पड़ेगी और वो एग्जांपल क्या है उसको हम डिस्कस करते हैं. वो एग्जांपल है हमारे पास एब्जॉर्प्शन ऑफ एटम्स ऑन सरफेस साइड्स. सो वी अज्यूम कि हमारे पास एक सरफेस है कुछ इस किस्म की. इसमें गैप्स हैं जहाँ पे एक एटम इसमें फिल इन कर सकता है आके, और इस तरह की
नंबर ऑफ साइट्स हैं। अगर वो एटम इस साइट को फिल करता है तो उसकी एनर्जी हम लेते हैं ई इज इक्वल टू एप्सिलॉन आई फिल स्टेट में, और अगर वो फिल नहीं करता तो देन हम कहते हैं अगर इधर कोई एटम मौजूद नहीं है तो तब हम कहते हैं कि इस साइट की एनर्जी ज़ीरो है। इसी तरह अगर नंबर ऑफ़ पार्टिकल्स को हम लिखना चाहें इस केस में, तो अगर किसी साइट के अंदर पार्टिकल मौजूद है तो हम कहते हैं कि इस साइट की ऑक्युपेंसी एन आई इज़ वन, और अगर नहीं मौजूद और इस केस में एनर्जी पे मैं इधर ही लिख देता हूँ एनर्जी इज एप्सिलॉन आई, और अगर ये नहीं मौजूद पार्टिकल मौजूद नहीं है इसके अंदर तो देन वी राइट ई इक्वल्स ज़ीरो एंड साइट ऑक्युपेंसी इज आल्सो ज़ीरो। हम इक्वेशन 9 को देखते हैं दोबारा, और वहाँ से हम देखते हैं कि हमारे पास पी आई हमारे पास है ई टू द पावर माइनस ई आई माइनस म्यू एन आई होल डिवाइडेड बाय के बी टी डिवाइडेड बाय द ग्रैंड कैनोनिकल पार्टीशन फंक्शन। तो इस सिस्टम के लिए अगर हम ग्रैंड कैनोनिकल पार्टीशन फंक्शन लिखना चाहें जीटा, वो हम लिखेंगे सम ओवर फैक्टर e to the power तो ग्रैंड कैनोनिकल पार्टीशन फंक्शन इसके लिए लिखा जाएगा समेशन ओवर आई ई टू द पावर माइनस ई आई माइनस म्यू एन आई ओवर के बी टी। तो यहाँ पे हम बारी बारी एक दफ़ा ई ज़ीरो पुट करेंगे अगर हम एक ही साइट को अपना सिस्टम कंसिडर करें, अगर हम किसी एक एम्प्टी साइट को अपना सिस्टम कंसिडर करें कंसिडर एनी साइट एज आवर सिस्टम अंडर स्टडी तो इस केस में हमारा ग्रैंड कैनोनिकल पार्टीशन फंक्शन लिखा जाएगा वन प्लस ई टू द पावर माइनस ई आई माइनस म्यू ओवर के बी टी, इसको आप इक्वेशन 10 बोल दें। और इस ग्रैंड कैनोनिकल पार्टीशन फंक्शन को लेके अगर हम ये निकालना चाहें कि प्रोबेबिलिटी किसी सिस्टम की क्या है, पार्टिकल ऑफ पार्टिकल दी प्रोबेबिलिटी ऑफ पार्टिकल टू बी प्रेजेंट इन अ सर्टेन साइट इज
तो वो हम लिखेंगे e to the power minus ei minus mu over kbt divided by the grand partition function, the grand canonical partition function calculated at that point. और वो हमें पता है, वो भी हमने निकाला है equation 10 में. That is of this sort. So we go back to equation 10, and if we say this is our equation 11, so we put equation 10 into 11. So what we get, pi equal e over minus ei minus mu over kbt divided by 1 plus e to the power minus ei minus mu over kbt, which we can simplify one over e to the power minus ei minus mu over kbt plus 1. This is a very important equation, and we will use it several times later. But first, we need to understand what that equation means. इसको हम कैसे इंटरप्रेट कर सकते हैं, ये हमें क्या बताती है, और हम इसकी इंटरप्रिटेशन के लिए हमें दोबारा इस चैप्टर के स्टार्ट में जाना पड़ेगा जब हमने केमिकल पोटेंशियल की डेफिनेशन स्टडी की थी. जब हमने ये चैप्टर स्टार्ट किया था तो तब हमने देखा था कि केमिकल पोटेंशियल की डेफिनेशन हमने देखी थी, केमिकल पोटेंशियल वाज इक्वल टू माइनस के बी टी नेचुरल लॉग ऑफ एल क्यू ओवर लैम्डा डी क्यू. इस इक्वेशन में लैम्डा डी क्यूब जो है वो रफली आपको बता रहा है कि इंटर पार्टिकल डिस्टेंस व्हेन देयर इज अ कलेक्शन ऑफ पार्टिकल्स, एंड लैम्डा डी से आप अच्छे तरीके से वाकफ हैं, दैट इज आवर थर्मल डीब्रॉय वेवलेंथ. और हमने ये देखा था उस वक्त कि हाई टेम्परेचर पे थर्मल डी ब्रॉय वेवलेंथ इज मच स्मॉलर देन द इंटर पार्टिकल डिस्टेंस. वी रोट लाइक दैट इन द फॉर्म ऑफ क्यूब. सो हाई टेम्परेचर पे केमिकल पोटेंशियल इज ऑलवेज नेगेटिव. अब हम वापस आते हैं अपनी इक्वेशन पे जो भी हमने लिखी थी फॉर द प्रोबेबिलिटी ऑफ दैट अ पार्टिकल इज प्रेजेंट एट अ सर्टेन साइट, उस पे वापस आते हैं उस इक्वेशन पे. वी राइट इट अगेन ताकि आपको बार बार वापस ना जाना पड़े. वन ओवर ई टू द पावर ई आई
माइनस म्यू ओवर के पी टी प्लस वन। यहाँ पे एक्सपोनेंशियल के ऊपर फैक्टर है मौजूद ई आई माइनस म्यू, आप देख सकते हैं। हम देखते हैं कि ये फैक्टर इस प्रोबेबिलिटी को कैसे अफेक्ट करता है। अगर इसकी वैल्यू पॉजिटिव हो इस फैक्टर पूरे की, इस कंप्लीट फैक्टर की, तो क्या फ़र्क पड़ेगा, और अगर इसकी वैल्यू नेगेटिव हो तो क्या फ़र्क पड़ेगा। पहले हम ये ज्यूम करते हैं कि म्यू की वैल्यू नेगेटिव है, म्यू की वैल्यू नेगेटिव है तो इसके दो तरह की इम्प्लीकेशंस हैं। इफ म्यू इज नेगेटिव, दिस टर्म, दिस होल टर्म ओवरऑल विल बी पॉजिटिव, और जो जो हम टेम्परेचर बढ़ाते चले जाएंगे इट विल बिकम मोर नेगेटिव दिस म्यू की वैल्यू। इफ वी इंक्रीज द टेम्परेचर म्यू बिकम्स मोर नेगेटिव, and in that case E minus mu jo hai will also will become large. और चूंकि ये डिनोमिनेटर में मौजूद है तो उसकी वजह से जो पी आई की वैल्यू है वो डिक्रीज करेगी। इम्प्लाइज पी आई विल डिक्रीज। आप इसको वेरीफाई कर सकते हैं, म्यू की वैल्यू आप इंक्रीज करें माइनस वन से माइनस फाइव तक, या इन अदर वर्ड्स आप ई माइनस म्यू की वैल्यू इंक्रीज करके देखें पॉजिटिव साइड पे, तो आपको अंदाज़ा होगा कि दैट बिकम्स वेरी लार्ज। अब अगर इफ ई आई माइनस म्यू इज नेगेटिव, उस सूरत में क्या होगा ये हमें देखना है। उस सूरत में पी आई की वैल्यू, पी आई विल वेरी बिटवीन 0.5 to 1। ये आप कैलकुलेटर पे चेक कर सकते हैं, ये काम मैंने आपके लिए एज एन असाइनमेंट छोड़ा है। आप पॉजिटिव वैल्यूज़ ई माइनस म्यू आई म्यू की कैलकुल उसमें फीड करें और देखें कि पी आई कैसे वेरी कर रहा है, और इसी तरह इसकी नेगेटिव वैल्यूज़ पे फीड करें और देखें कि वहाँ कैसे वेरिएशन आ रही है। मैंने आपको ये बता दिया है कि ये कितनी वेरिएशन आएगी इनके बीच। तो इससे मुराद क्या है कि हायर टेम्परेचर्स पे इस बात की प्रोबेबिलिटी कि उस साइट पे एक एटम मौजूद है बहुत कम होगी। सो हम इसको समराइज कर सकते हैं ना, जस्ट लाइक दैट, एट हाई टेम्परेचर्स
the probability of the surface site being occupied is very low. And at low temperatures, where mu is positive, the probability is between 0.5 to 1. तो इस तरह हमने देखा कि ग्रैंड पार्टीशन फंक्शन हमारे सिस्टम को कैसे हेल्प करता है इंटरप्रिटेशन में, और इसकी ज़रूरत हमें बाद में भी पड़ेगी जब हम देखेंगे कि हमारे पास बोसॉन्स और फर्मियॉन्स हैं, उस सूरत में हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं पार्टिकल ऑक्युपेंसी। सो इस तरह हमारा ये चैप्टर ख़त्म हुआ। एक छोटी सी चीज़, ज़मीनी चीज़ जो हमें बाद में ज़रूरत पड़ेगी जिसकी, वो हम करते हैं अभी, आपको थोड़ा सा आइडिया देते हैं। और वो ज़मीनी चीज़ है एवरेज नंबर ऑफ पार्टिकल्स पर साइट। और एवरेज नंबर ऑफ पार्टिकल्स के लिए हमारे पास जो फार्मूला है वो है 1/z सम ओवर आई एन ई टू द पावर माइनस ई आई माइनस म्यू ओवर के बी टी। और आई की वैल्यू वेरी करेगी फ्रॉम 0 to 1। तो जब आप इसको एक्सपेंड करेंगे, यहाँ पे जी जो है वो ग्रैंड कैनोनिकल पार्टीशन फंक्शन है, तो जब आप इसको एक्सपेंड करेंगे तो आपके पास की वैल्यू आएगी ई टू द पावर माइनस ई आई माइनस म्यू ओवर के बी टी प्लस 1, विच इज़ ऑलमोस्ट द सेम एज पी आई। बट आई विल सजेस्ट यू जस्ट एक्सपेंड इट एंड कैलकुलेट। यहाँ पे भी फैक्टर आई है, और मैं आपको बता देता हूँ कि एन आई इज़ 0 फॉर आई इज इक्वल टू 0 और एन आई इज इक्वल टू 1 फॉर आई इज इक्वल टू 1। ये आप कैलकुलेट करें और इस तरह ये चैप्टर हमारा एंड होता है, चैप्टर 9। इसके हम प्रॉब्लम्स करेंगे डिस्कशन के दौरान, और देन हम फर्मी और बोस पार्टिकल्स चैप्टर 10 की तरफ प्रोसीड करेंगे नेक्स्ट वीक इंशाल्लाह।